दोस्तों, क्या आप जानते हैं अफ्रीका के गर्म इलाकों में एक पेड़ होता है जिसे समीन या समन के नाम से जाना जाता है। इस पेड़ की खासियत यह है कि दिन के समय वो अपनी फलियों में पानी को इकट्ठा कर लेता है और शाम को घनी वर्षा के रूप में उस पानी को जमीन पर गिरा देता है। उस क्षेत्र में बसने वाले लोगों के लिए यही पानी का साधन है। इस पेड़ को वर्षा करने वाले पेड़ के नाम से भी जाना जाता है। ऐसे ही और नए फैक्ट्स जानने के लिए वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।